औषधीय पौधे ऐसे पौधे जिनके किसी भाग का प्रयोग बीमारियों के इलाज के लिए किया जाता है। आइए हम ऐसे ही कुछ औषधीय पौधों के गुणों के बारे में जानते हैं। एलोवेरा, इसमें एंटीऑक्सीडेंट और जीवाणुरोधी गुण पाए जाते हैं। इसका उपयोग रक्त शर्करा और कोलेस्ट्रॉल कम करने में किया जाता है। सिनकोना, इसकी छाल से मलेरिया की दवाई बनाई जाती है। जामुन, इसमें विटामिन सी और आयरन की भरपूर मात्रा होती है। इसके बीजों का चूर्ण मधुमेह रोग में लाभदायक होता है। तुलसी, इसके पत्तों में एंटीवायरल गुण होता है जो रोगों से लड़ने में मदद करता है। नीम, इसकी पत्तियां रक्त शोधक के रूप में प्रयोग की जाती हैं।